अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो कैसे हो आप सब? यूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो हमारे फैज़ान भाई गए थे सदर मार्केट, उसको ब्लॉग बनाना जो है ना उससे भूल गया। तो सदर मार्केट गए थे, वहाँ पर जो है ना अपने मिट्टू के लिए मादी ला रहे थे। तो वो मादी ला रहे थे तो उधर जो है उसको मिला नहीं, तो उधर से ओला लुकेर गए, उधर से ले आया मादी। और आप लोग को जो है मिट्टू का मादी दिखाते वो कैसे है कैसे नहीं है मादी। तो चलो आपको मिट्टू की मादी दिखाते हैं। तो ये हम आ गए अपने मिट्टू के मादी के पास और आपको दिखाते हैं। ये हमारा मिट्टू भी साथ में, ये देखो मिट्टू मिट्टू मिट्टू, ये मादी है मिट्टू की, ये अभी लाया है ये मादी। और ये हमारा 5 साल पुराना मिट्टू है, ये हमारे साथ है। अभी इसके लिए मादी लाया फैज़ान भाई। अभी तक हमारा फैज़ान भाई जो है ना सोया हुआ था, इसके लिए मादी नहीं लाया था। अभी उसने लाया मादी, इस आपको दिखा दिया। अभी इसके लिए पिंजरा भी साफ़ करेंगे, इसका पूरा सेटअप करेंगे। इनके लिए बाजरा भी लाए और इसका जो है वो अंडे वंडे नहीं डालते, उसका वो सामान भी लाए, वो भी आपको दिखाते हो क्या चीज़ें क्या नहीं है। वो ऊपर जो है पिंजरा पड़ा हुआ है, वो आपको दिखाते हैं ऊपर जाके। फैज़ान भाई अभी किधर गए, वो आ रहे हैं, तो बस आपको जो है ना ऊपर लेके चलते हैं, वहाँ पर हम सारा सेटअप दिखाते हैं इनका कैसे सेटअप करते हैं। गए हमारे फैज़ान भाई जो है ना आ चुके हैं। और ये देखो फैज़ान भाई पिंजरा को साफ़ कर रहे, ये फैज़ान भाई लगे हुए। फैज़ान भाई कुछ बताओ हमारे भाइयों को, तेरे को बोल रहा हूँ। फैज़ान भाई सुनोगे, इसको जो है ना अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा। ये जो है ना इसने मिट्टू के लिए मादी लाया है, और मादी इसने कितने का लाया मादी? हाँ मादी मैंने 3000 रुपये का ले आया। हाँ, और सामान के साथ कितने का लाया? सामान के साथ बस छोड़ दे, मैं केस साफ करने वाला हूँ। तो अच्छा फैज़ान भाई लगे हुए हैं, बस ये साफ़ कर रहे, कचरा वचरा जो है हटा रहे। ये सारे इसके तोते, ये खुद भी एक तोता है। तोते भाई कैसे हो? हाँ तोते भाई। तो जैसे ही साफ़ होते इसका सेटअप आपको सारा दिखाते हैं, और इसका सारा सेटअप आपको दिखाते हैं। ये भी हटाओ ना फैज़ान भाई, सारा सब कुछ हटाएंगे, सब कुछ हटाएंगे। ये पहले हटा दो इससे, फिर आखिर में साफ़ कर दो ये सारी चीज़ें। मटके वटके, ये देखो ये मटके पड़े हुए मिट्टू के, ये इधर रख देते, ये भी इधर रख देते, ये भी इधर जो है रखते हैं। तो सारा केज को जो है ना साफ कर रहे। और इनके अभी जो है ना वो बातों वाले मिट्टू नहीं होते, उनका तोतों का जोड़ा जो है ना अभी लगा रहे पिंजरे में, उसका सारा सेटअप कर रहे। फैज़ान भाई जो है ना, बस फैज़ान भाई का क्या हवाल है, इसको बस यही नहीं पता है अपने आप का। तो सारा दिन जो है ना काम में लगे रहते, वीडियो किसको नहीं पड़ी होती है, वीडियो खाली मैं बनाता रहता हूँ। ये देखो फैज़ान भाई मुंह से क्या बनाया इसने, ये भी फिर से लगा। ये तुमने साफ़ किए? साफ़ इसको बोलते, पतरी लाओ, पतरी से इसको साफ़ करो सही। इसको भी ऐसे साफ नहीं करना, बस ये बहुत ये जान छुड़ाने वाला काम कर रहे हैं भाई ये जान छुड़ाने वाला काम कर रहे थे। निकालेंगे बाजरा, देखो बाजरा भी खत्म हो गया। तो ये भी लाएंगे हम लोगों ने, और बाजरा भी ले आया, तो आप ये पड़ा हुआ है। और असल इसका जो है ना केज है, ये जो है इसमें तोतों का जोड़ा लगाएंगे, ये आपको खोल के दिखाते। ये देखो हाँ, इसमें वो हरे तोतों का जोड़ा नहीं होते, वो लगाएंगे गाइस। आप भी साथ में देखते रहिएगा। ये देखो इधर से जो है ना तोते जाएंगे अंदर, इधर बैठेंगे, सीधे अंदर जाएंगे। ये इसका जो है ना अगला जगह, इधर से खोलेंगे, ये जो है इधर अंदर देखो कितना गैप है। ये सारा जो है ना तोतों का वो है, इधर देखो आप देख सकते हो। ये इसका जो है ना सुराख है, बस इधर जाएगा, इधर से तोते जाएंगे और बस आएंगे। अभी इसको जो है ना इधर पिंजरा में फिट करेंगे। पहले तो जो है ना
ऐसे काम करेंगे कि पहले इसका जो है ना ये चीज़ हटाएंगे, ये हटा देते कि ये केज थोड़ा बड़ा हो जाए। ये हटाओ फैज़ान भाई, ये हट गया। और इसको जो है ना इसके अंदर लगाएंगे, इसके अंदर जाएगा भी कि नहीं? हाँ जाएगा, चला गया। इसको जो है इसके अंदर लगाएंगे। हाँ तो इसके अंदर नहीं लगाएंगे, इसको बाहर से लगाएंगे। तो बाहर से कैसे? ऊपर इधर लगाए? बाहर से लगेगा, बाहर से ऊपर लगेगा इधर? ये अंदर से नहीं लगते। अच्छा, ये ऐसा लगेगा बाहर से। अच्छा, ये लग गया ऐसा बाहर से। ऐसे नहीं, इसमें से तोते उड़ नहीं जाए, इधर बिल्ली भी आता रहते। यहाँ से ये खुल जाएगा, अंदर से बता दो। अच्छा, यहाँ इधर से खुलेगा तो यहाँ से जाएंगे, इधर से खुलेगा। ये जगह खोलेंगे इसका, ये जाली वाली हटा देंगे, बस ये जो है ना इधर अंदर जाएगा, इधर बड़ा मज़ा करेगा। अभी आपको सेटअप दिखाते, जैसे इसे सफाई वफाई करते आपको फिर दिखाते, सफाई वफाई करके जो है ना आपको फिर दिखाते हमारा सेटअप कैसे। तो गाय अभी जाते हैं ये धोते तोतों के लिए, इसमें खाना देंगे, दाना इसमें देंगे, पानी भी देंगे, इसमें दाना देंगे और इसमें पानी देंगे। अभी इधर देख, हाँ इसमें पानी आ रहा है। तो अभी इसको धोते, तो धो के आपको दिखाते हैं। फाइनली गाइस ये केज हमारा साफ़ हो गया और ये आप देख सकते हो सारा केज। ये देखो इधर का भी सफाई हो गया, इधर का फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये तीनों फ्लोर का जो है सफाई हो गया। ये फैज़ान भाई अभी ज़मीन का सफाई कर रहे हैं, ज़मीन को साफ़ कर रहे हैं। जैसे कचरे के डब्बे में डालेंगे सारा कचरा, फैज़ान भाई लगे हुए, ये आप देख सकते हो। फैज़ान भाई कुछ बताओ ना यार हमारे भाइयों को। सफाई कर रहे भाइयों, ये देख सकते हो आप लोग। सारा इतना कचरा हो गया, कितने टाइम से आपने सफाई नहीं की? हाँ फैज़ान, हो गया एक हफ्ता। एक हफ्ता हो गया? एक हफ्ता तो नहीं हो रहे, मैं तो जब से आ रहा हूँ तकरीबन इसको जो है ना भाइयों तकरीबन 2-2.5 महीने होने वाले इसने जो इसका सफाई नहीं की, इसलिए इतना कचरा इसमें भरा हुआ है। देखो काम से नहीं पा रहे होते, क्या करें? तुम काम से कभी भी फारिग नहीं होएगा, काम तो सबके होते हैं मगर फारिग होना पड़ते, सब चीज़ों के लिए टाइम निकालना पड़ता है। ये हमारे भाई निकाल दिया, आज मादी भी ले आया मैंने। अच्छा, टाइम में निकाल दिया। आज हमाम ने बोला, वालिद साहब भी बोला था तोते के लिए, बोले आओ मादी ले आओ, मादी ले आओ, बहुत टाइम से बोल रहा था। तो आज मैंने मादी ले आया, तो आप लोगों को मादी भी दिखाऊंगा। फैज़ान भाई इसमें कचरा डालेगा, ये डाल दिया कर दूँ ना, फिर आपको मादी भी दिखाऊंगा। अच्छा, तो मादी तो मैंने भाइयों को दिखा दिए पहले से, हाँ पहले से ही दिखा दिए शुरू में। बस अभी भाइयों जैसे ये केस साफ होते हैं इसमें सारा सेटअप करके फिर आपको जो है ना इधर का सारा रिव्यू कराते सी। ओके फाइनली भाइयों ये बाजरा भी डाल दिया और बस अभी सेटअप होने वाले सारा, आपको सेटअप दिखाते। तो भाइयों ये हमारे फैज़ान भाई इसमें लकड़ी लगा रखे, इधर से तोते सही अंदर जो है ना ये केज में जा सके। और अभी इसके लिए भी घास भी लाएंगे। फैज़ान भाई ये इसमें जो है ना घास भी डालते हो, आप लाओगे क्या? नहीं घास पे क्या करेंगे? तो घास लाओगे, उसमें डालोगे और भूसा लाओगे उसमें डालोगे। हाँ फैज़ान भाई इसमें जो है ना बच्चे करेंगे, उसमें सुकून से बैठे रहेंगे। आप देखते नहीं हो मार्केटों में जो घास वास लगाया होते, वो केज के अंदर घास लगाया होते हैं, उसमें बच्चे को बिठाए होते, अभी उसमें जो है सुकून से रहते। अभी तो फिलहाल मैं नहीं कर रहा हूँ ना ये, अभी तो फिलहाल इस बड़े केज में छोड़ रहा हूँ इन दोनों को। अच्छा तो फिर कब करो? जब अंडों बच्चों पे आ जाएंगे तब? दिन आ जाए तो करेंगे। चलो सही है, अभी फाइनल करके आपको बताते। फाइनली गाइस इसमें एक मादी को जो है ना रख दिए और अभी फैज़ान भाई जो है ना अभी दूसरे नर को जो है ना इसमें डाल रहे हैं पिंजरे में। जाओ अंदर जाओ, अंदर जाओ, ये जा ही नहीं रहे। हाँ मिट्टू क्या बोल रहे हो? अंदर जाओ ना, जा ही नहीं रहे। हाँ चूरी खाएगा।
बस अभी फैज़ान भाई अनाड़ी हो गई। ये अभी फूट जाएगा, थोड़ा सा सब्र कर लो, फूट जाएगा। जाओ ना अंदर, ये सब तेरी जाएगा, जाओ जाओ जाओ, ये ऐसी तेरी जाएगा। इसको दावत देंगे। दावत नहीं देंगे, ये आराम से जाते, ये छक लगाते, कभी मैं इसको नहीं पकड़ दूँ। आप लोग बोलेंगे ये क्यों नहीं पकड़ रहे इसको, ये छक लगा रहे। चाक नहीं काटते हैं, बोलो अनाड़ी हो ना, तेरे को उर्दू भी सही नहीं आती, अभी तेरे को इंग्लिश में बताना पड़ेगा। ये काटा हो चलो यार। चलो भाइयों, ये जैसे ही जाते हैं ना आपको बताते हैं। तो भाई ये फैज़ान भाई ने चौक भी लाया था, ये किस लिए लाया फैज़ान भाई? ये इन लोग ही ले लाया ना। इससे क्या होता है इन लोग का? इसके इन लोग हेल्दी हो जाते, फैट हो जाते। हेल्दी मतलब बताओ ना यार, तुम मुंह बंद करके बैठे फैट हो जाते, इससे बिल्कुल तकड़ा हो जाते। जज्बात में तो मारा नहीं है, वो गैस को तुमने सुस्त कर रखे। ये देखो इतना बड़ा है, 5 किलो का सर जो इधर उधर घुमा रहे, कुछ बोल रहा नहीं है, 5 ग्राम का जबान नहीं ला रहे। ये हमारे नवीद भाई है, ये जो है ना अभी अभी गांव से आए हैं। कैसे हो ब्रो? ठीक हो? और कैसा रहा आप लोग का ब्लॉग का सफ़र? ठीक रहा। मैं अभी गांव से आया हूँ, मैंने इन लोग को बोला यार आते ब्लॉग बनाते, और अल्हम्दुलिल्लाह ये लोग अभी ब्लॉग बना रहे। नया पति तोता या तोती है लाया सदर मार्केट से। तो बस इस ब्लॉग पे हम लोग आपको यही बताएंगे, आप इस तोते को देख लो, ये लोग अभी बच्चे देंगे, फिर हम लोग आपको बताएंगे, ठीक है? तो जो है ना अभी फाइनली गैस से हमारा सेटअप तैयार हो गया, अभी आपको दिखा रहे हैं। इधर ये तोते बैठे हुए, इन तोतों को भी जो है ना अंदर डाल दिए इसमें। किधर है यार ये माशाल्लाह? हाँ, बस अभी ये जोड़ा लगेगा इंशाल्लाह। ये सब हमने डाल दिए ना, तो अभी लड़ाई मड़ाई नहीं कर रहे। हमने बोला शायद लड़ाई करेंगे ये दोनों, एक दूसरे को आपस में मारेंगे, लेकिन ये अभी फ़िलहाल कुछ भी नहीं कर रहे। तो यही इंशाल्लाह 1 हफ्ते के बाद हम लोग इसको बॉक्स लगाएंगे, फिर इंशाल्लाह ये बच्चे डालेंगे, फिर आपको इंशाल्लाह वो भी दिखाएंगे। तो आप लोग बस देखते रहिए। ये हमारा नवीद भाई आप लोग को कुछ कहना चाहेगा? जी मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ, मैं यही कहना चाह रहा हूँ, मैं अभी गांव से आया, मेरा दिल बहुत तंग है। मैं बोल रहा हूँ इन लोग को शाम को कोई प्रोग्राम बना के चलते हैं किसी जगह में, फिर रेस्टोरेंट में चले जाते, घूम फिर लेते, तो बस यही खाना पीना कर लेंगे हम लोग, फिर आपको भी दिखाएंगे इस व्लॉग में। मैं लोग से यही बोल रहा हूँ आज ही चलते हैं, लोग बोलते हैं नहीं अभी तो टाइम नहीं है। मैंने बोला शाम को चले जाएंगे, कोई मसला तो इसको अभी हम लोग ने बोला ना, ये अभी आ गया था, ये अभी आ गया। तो अभी हम लोग इसको यही कहना चाहेंगे, अभी आप थके हुए हो ना, आप बस में आपको मारा हुआ है ना, तो ये बोलते हैं चलो अभी चलते हम लोग रेस्टोरेंट को। हमने बोल दिया। तो फाइनली भाइयों जो है ना, ये अभी गांव से हमारा भाई है, ये जो है ना उधर घूम फिर के अभी भी इसको जो है घूम फिरने का वो बहुत सवाल। इसको हम बोल रहे हैं तुम थोड़ा आराम करो, फिर कल चले जाएंगे, ये बोल रहे नहीं अभी कल का टाइम नहीं मिलता। हमारा फैज़ान भाई है अल्हम्दुलिल्लाह से काम के लिए जाते हैं, तो इसकी वजह से इसको टाइम नहीं मिलते। ये बात भी हम लोग इसको पकड़ ले, हम लोग ने बोला चल लेते यार ऐसी भी। अभी इस ब्लॉग को हम लोग यहाँ पे बस एंड करने वाले हैं, बस हम आपको यही बताएंगे। तोते देख लिया आप लोग, सारा सेटअप तोतों का बताओ भैया, बता देना क्या तोते कितने का मिलते हैं, कमेंट करके। ये हमारा शौक है, बेचने का चीज़ नहीं है, हमारा शौक है, हमने पाले हुए शौक। तो मुर्गे फिलहाल हमारे गए हुए बाहर, तो जैसा आएंगे ना तो आप लोग वो किधर देखा है तोतों को देखा हो, ये आप लोग देख सकते हो, ये दोनों जुड़ रहे हैं। ये देखो, और ये तो जोड़ा भी हो गए, ये क्या कर रहे हैं, ये देखो, ये मियाँ बीबी वाले, तुमको पता ही नहीं है, जब तुम्हारी मियाँ बीबी आएगा तो माशाल्लाह से जोड़ा भी हो मारेगा। फाइनली गाइस ये लोग हम अभी इनको दोनों को हम लोगों ने जो है ना एक साथ छोड़ा है, ये जोड़ा भी हो गए। असल में बात ऐसे कि नर जो है ना बहुत टाइम से अकेला था, तो इसके लिए पहले भी एक मादी लाया था, वो इस पिंजरे से भाग गया। अभी अल्लाह खैर करे ये भी नहीं भाग जाएगा, बस अभी दुआ करेंगे ये हमारे साथ ही रहे। तो जो है हम इसको जो है ना हमारे साथ टाइम गुजारें, आप लोग भी दुआ करना। और अंडे बच्चे डाल ले इंशाल्लाह, और जैसे ये अंडे बच्चे डालेंगे हम आपको फिर से ये देख लो, ये भी हम लोग ने इन लोग के लिए लाए हुए अंडे बच्चे के लिए, बस आप ये भी देख सकते हो, और ये भी लाया। बस अभी जो है ना ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं इंशाल्लाह, और अल्लाह के हुक्म से आप सबको ये ब्लॉग जो है ना पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, और इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।